a pleasant weather, lovely weather. We are going to Mangla Bruti, and we will give you reports as soon as we reach over there. भाई बहुत बारिश हो रही है, बहुत कीचड़ है, कसम से मैं क्या बताऊं। बहरहाल भाई पहले आते साथ ही मुझे एक रॉड फेंका है, दूसरा फेंका है, तो साथ ही दूसरे वाले पे रॉड चाल हुई, दस्ती फेंक के साथ ही, मगर वो मछली इधर आके कहीं पे फंसी है यार। लैंडिंग नेट नहीं था मेरे पास। अब ये देख ले, वेदर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। है स्टोरी ये कचमन। ये देखें जी, ये मेरे रॉड्स लगे हुए हैं, ये पानी की पोजीशन है, ये ब्रूटी है जी, मंगला ब्रूटी। ये मेरे दूसरे भाई के रॉड लगे हैं, नवीद साहब के, वो मोइन के। ये ऊपर पहाड़ी वाला पॉइंट, ये देखें जी। और ये हमारा सामान पड़ा हुआ है।